हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ सबवे सफर्स का लास्ट वर्जन। वो भी सादा नहीं है, हैक वाला है। देख लीजिए, पर लिमिटेड ही मनी है थोड़ी, पर बहुत मनी भी है। देख लीजिए, मनी बहुत है और बहुत सारे अच्छे अच्छे प्लेयर्स, सब अच्छे अच्छे एबिलिटीज भी है। सब कुछ अच्छा है, बहुत अच्छे हैं। चलिए मैं आपको गेम प्ले बता दे देता हूँ। ये भी ऑटोमेटिक अनलिमिटेड है, बिना मनी खर्च किए। लिंक इन डिस्क्रिप्शन, मीडिया फायर का लिंक है। और लास्ट वेगास थोड़ा सा मॉडर्न लगता है। अगर आपको मुंबई चाहिए हो तो मेरे चैनल में जाइए, आपको मिल जाएगा। उसका भी मीडिया फायर लिंक है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। ये सिर्फ 57 MB का ही है। अभी थोड़ा सा गेम प्ले। ओ और मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब और शेयर और नोटिफिकेशन बेल मत भूलिए। लास्ट वेगास मैंने अपलोड किया क्योंकि बहुत मॉडर्न जैसा लग रहा है। अगर आपको कोई हैक वर्जन चाहिए होगा सबवे सफर्स का, कमेंट नीचे कमेंट कर दीजिए। मीडिया फायर की लिंक है। कोई कट यूआरएल, सिंक एंड सब टू अनलॉक, और कोई रीडायरेक्टिंग एड्स वगैरह लिंक वगैरह। पहले आपसे पूछेगा कौन सा मोड चाहिए आपको, नन, मिन, मैक्स। जैसे आप पहली बार ओपन करोगे तो आपको सिलेक्ट करना है मैक्स। तो आपको स्कोर बढ़ा हुआ सब कॉइन्स वगैरह ज़्यादा मिले। मैं जल्दी ही एम्स्टर्डम का सबवे सफर्स एम्स्टर्डम हैक वर्जन अपलोड करने वाला हूँ। सबवे सफर्स पूरी सीरीज।
मैंने आज ही मुंबई का भी अपलोड किया था। चलिए दोस्तों का मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक शेयर नोटिफिकेशन बेल सब कर दीजिए। और मेरे को बस 20 लाइक्स चाहिए और कुछ नहीं। चलिए दोस्तों का मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय। अगर आपको कोई गेम चाहिए होगा कमेंट भी लो या प्रॉब्लम तो मैं आपके लिए स्पेशली वीडियो बना दूँगा। बाय बाय।